बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बुध 26 फरवरी के रोज़ मुल्क भर में मौसम की क्या सूरत हाल रहेगा। बारिशों का नया सिलसिला मज़ीद फैल गया। मज़ीद बारिशें, आंधी, गरज चमक, यालाबारी, बर्फबारी का इम्कान। कौन कौन से इलाकों में, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो आज मुल्क के मुख्तलिफ बालई, मगरबी और कुछ वस्ती इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशन गोई। ताहम वस्ती जनूबी बालई हिस्सों में मतला जुज़वी अबरालूद रहने और मौसम खुश्क, सर्द हवाएं चलने का इम्कान। मौजूदा मगरबी हवाओं का नया सिलसिला इस वक्त शिद्दत के साथ बालाई इलाकों के ऊपर मौजूद है। सिस्टम की शिद्दत में कुछ कमी देखने को मिली है, लेकिन आज से मज़ीद इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, झेलम, गुजरात, धीर, चित्राल, सुवात, कालां, मंदियान, सुवाबी, मर्दान, एबटाबाद, बालाकोट, मानसरा, चरसद्दा, जबकि मुजफ्फराबाद, कोटली, मीरपुर, बाग, हवेली, गिलगित, अस्तौर, इसकरदू, हज़ारा, हुंजा, नारौन, कागौन, योब, कोयटिया, किला सिफिल्ला, बारखान, हरनाई, खुस्तार, सखर, लारकाना, जेकाबाद, कश्मोर, रेमियार खान, राजनपुर, डीजी खान में भी तेज़ ठंडी हवाओं के साथ दरमियानी सी तेज़ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। कुछ जगह पर यालाबारी भी हो सकती है। नोट फरमा ले, बारिशों के बाद सर्दी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा देखने को मिलेगी। मज़ीद दर्जा हरारत में कमी आएगी। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।